दूसरे जगह टच करके देख, नीचे टच करके देख चेचिस में कहाँ आ रहा है। वो वहाँ कलर है ना, इसलिए नहीं आ रहा है। कौन बताया मनोहर? बाबू बताया, बाबू बताएगा नहीं क्या मेरा। तेरा टेक्निकल देखता हूँ आज मैं। गाँव वाले ये और लेवल कर हल्का सा नीचे से, बस बस इधर से कर, इधर से पहले बाहर कर सुलू। हाँ चढ़ेगा। बस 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 अंदर आ गया ज़्यादा। इसमें पैकिंग लगा उठा के। रात में फिर रोए ना। चुपचाप रहो रे, फालतू बात मत करो मेरे सामने। 10 तारीख बाद लूँगा। इधर वाले को उठाओ और बेटा। मार मेरी बात सुन, पलंग चला ऊपर से नीचे ला, चलाते हुए यहाँ से। हाँ चला पलंग चला। सही है, सही 60 सही है सर। मार मार बिल्डिंग मार, मारना। वाह वाह वाह। अरे यार टांगा लग गया यार, टूट जाएगा ना, टूट जाएगा कि नहीं टूट